आज हम खांसी के विषय में बात करने वाले हैं। मैं डॉक्टर मोरेश्वर अर्क आयुर्वेद में आपका स्वागत करता हूं। अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साइड में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नए वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। आज हम बात करेंगे कि खांसी अपने आप में कोई बीमारी नहीं है, लेकिन यह शरीर के अंदर पनप रही या पनपने की कोशिश कर रही दूसरी बीमारियों का एक बड़ा लक्षण ज़रूर हो सकती है। खांसी अगर साधारण है तो आम इलाज से ठीक हो सकती है, पर अगर लंबे समय तक खांसी बनी रहे तो कई कारण यह है किसी गंभीर बीमारी और किसी की ओर इशारा करती है। आप कैसे अपनी खांसी को ठीक कर सकते हैं और खांसी फेफड़ों, सांस की नलियों और गले में संक्रमण या किसी वजह से होती है, इसे शरीर का एक तरह का सुरक्षा तंत्र या उपाय भी कह सकते हैं। खांसी इस बात की ओर इशारा करती है कि शरीर के अंदर कोई बीमारी है। खांसी के माध्यम से हमारा शरीर बीमारियों के जीवाणुओं और कीटाणुओं से मुक्ति पाने की कोशिश करता है। खांसी एक प्रकार से क्यों होती है? खांसी सामान्यतः खांसी के ढेरों कारण हो सकते हैं। दमा, गले में संक्रमण, टांसिल, ब्रोंकाइटिस, फेफड़ों में संक्रमण या दूसरी बीमारियां, निमोनिया, दिल की बीमारियां, बच्चों में पेट के कीड़ों के फेफड़ों में पहुंचने पर या फिर एसिडिटी से भी खांसी हो सकती है। इस तरह खांसी का सामान्य खांसी वाली खांसी रहती है, कुकर खांसी, काली खांसी, इस प्रकार से खांसी हो सकती है। खांसी सामान्यतः खांसी के बहुत सारे कारणों में यह हमने देखा कि इस प्रकार से हो सकती है। विशेष गले में संक्रमण होने से, खराश और शोथ होने पर खांसी होती है। खराश लेने पे बना व्यंजन खाने या खटाई, चिकनाई युक्त व्यंजन खाकर तुरंत ठंडा पानी पीने से भी खांसी हो सकती है। सामान्य खांसी, गले की खांसी सूखी या बलगम वाली दोनों हो सकती है। एक में गले में सिर्फ खराश होती है और खांसी नहीं आती, जबकि दूसरे में खराश के साथ खांसी आती है। अब जानते हैं हम इसका इलाज क्या हो सकता है। खांसी आए तो विटामिन सी की गोली के साथ में आप विटामिन सी में विशेष रूप से देखें तो आंवला का सेवन कर सकते हैं। और यदि खांसी आपको सूखी खांसी आ रही है तो सूखी खांसी में आप ताली सादी चूर्ण का प्रयोग कर सकते हैं या मिश्री का सेवन कर सकते हैं। यदि आपको गीली खांसी है तो आप सीतोपलादी चूर्ण का प्रयोग करें, श्वासकोठार रस का प्रयोग करें और गुनगुने जल का सेवन आप करते रहें। और स्नान भी गुनगुने जल का ही करें, गर्म पानी से ही स्नान करें तो आपको जल्दी फ़ायदा मिलेगा। चेस्ट में आप तिल तेल और सेंधा लवण का मालिश करें तो आपको फ़ायदा मिलेगा। और आप त्रिफला से गरारे करें तो आपको फ़ायदा मिलेगा। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।